अंधा बंदर मदद को आवाजें दे रहा था। तभी गाय वहाँ आकर बोली, क्या हुआ बजरंगी? बंदर असहाय हाल में बोला, कौन तुम? गुनगुन हो क्या? गाय ने हाँ कहा। बजरंगी बोला, मैंने 2 दिन से कुछ नहीं खाया है, क्या मेरे लिए भोजन का प्रबंध कर सकती हो? गाय भोजन की तलाश में निकल गई। काफी खोजने के बाद भी गाय को भोजन नहीं मिला। गाय ने देख सेब के पेड़ के नीचे भालू बाबा साधना में बैठे हैं। गाय बिना उन्हें कष्ट दिए फल लेकर चली गई। जैसे ही बजरंगी ने फल खाए, अचानक इसकी आंखें ठीक हो गई। गाय और बंदर जब वापस उस जगह आए, तब यहाँ कोई नहीं था। बंदर जोर जोर से बोलने लगा,